BMW मिनी कूपर है। ये एक कन्वर्टेबल मिनी कूपर है, बहुत ही अमेजिंग कार है, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ है। आज इस गाड़ी को जो इशू आ रहा है वो है बैटरी डाउन का, जो कि बहुत ही नॉर्मल है। और ये रही गाड़ी। अब हम देखते हैं कि इसको कहाँ से स्टार्ट करते हैं, BMW के लिए कहाँ से जंप दिया जाता है, आज मैं आपको अच्छे से दिखाऊंगा। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये एक ऑटोमेटिक कार है, प्लस ये कीलेस एंट्री है, रिमोट से सिर्फ खुलती है गाड़ी। बट इनके अंदर भी ऑप्शंस होता है, अगर बैटरी डाउन हो जाए तो गाड़ी को कैसे खोला जाता है, वही मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे कि ये मिनी कूपर की चाबी है, आपको क्या करना है, इसके पीछे जब आप मोड़ेंगे तो आपको दिखेगा ये स्विच, आपको इसे प्रेस करना है और चाबी बाहर। अब आप इसको मैनुअली खोल सकते हैं। ये हमने लगाई चाबी, लीजिए गाड़ी खुल गई। तो दोस्तों सबसे पहली स्टेप आती है कि गाड़ी का बोनट कैसे खोलना है। तो आज मैं दिखाता हूँ आपको मिनी कूपर का बोनट कैसे खोलते हैं। तो ये नॉर्मली आप जितने भी बोनट्स होते हैं, जितने भी एशियन कार्स होते हैं, उनका बोनट जो अवेलेबल होता है वो ये यहाँ पर होता है, इस साइड में होता है। लेकिन इस गाड़ी का जो बोनट ओपनर है वो है हमारे लेफ्ट साइड में। मैं खोल देता हूँ इसको, यहाँ पर दरवाजे के पीछे, लीजिए बोनट खुल गया। तो इसका बोनट खोलना है तो इसका जो लॉक सिस्टम होता है वो है आपका राइट साइड में इस तरफ। इसको हल्का सा प्रेस कीजिए और बोनट आपका खुल जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको एक्चुअली जंप स्टार्ट कैसे करा जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर कहीं पे बैटरी का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। इसकी बैटरी जो है, जो इसकी बैटरी है वो छिपी हुई है उस बॉक्स के नीचे, और जिसका जंपिंग ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं वो है यहाँ पर। तो आइए उस तरफ से मैं आपको दिखाता हूँ। मिनी कूपर को स्टार्ट करने के लिए आपको जो है ये चाबी आपकी यहाँ इंसर्ट करनी पड़ती है। ये रही इसकी चाबी, इसके अंदर में इसे इंसर्ट करते हैं, जो कि स्टीयरिंग के राइट साइड के अंदर होता है। यहाँ स्टार्ट एंड स्टॉप बटन है, इसको प्रेस करेंगे, आपको ब्रेक दबा के रखना है और गाड़ी हो जाएगी आपकी स्टार्ट। अब इस अमेजिंग कार को हमने स्टार्ट तो कर दिया। आइए इसको दो चार आपको इसको फीचर और दिखा देते हैं, कैसे कैसे इसके फीचर्स हैं और कितनी अमेजिंग ये कार है। हाँ जी, देख पा रहे हैं बहुत ही अमेजिंग डैशबोर्ड है, लेदर फिनिश्ड है, और साथ में जो स्टीरियो है उसको देख के ही एक अलग मज़ा आता है। आप देखेंगे इसके जितने भी बटन्स हैं, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, ये सारे बटन्स जो है टोटली आपको ऐसा लगता है जैसे आप एक गाड़ी एक कॉकपिट के अंदर आ गए हैं आप। इसका गियर सिस्टम देखिए, बहुत ही प्यारा है, बहुत अमेजिंग है। प्लस साथ जो बटन्स है ये विंडोज़ अप डाउन के लिए हैं, आप देख पा रहे होंगे। विंडो डाउन के लिए, ये भी विंडो अप एंड डाउन के लिए है। फिर जो आपके रूफ के जो सिस्टम्स आते हैं वो यहाँ पे ऊपर है। आप चाहें तो अपनी छत को फोल्ड कर सकते हैं कम्प्लीटली, और एक 2 सीटर गाड़ी हो जाएगी। हो जाए भाई। कंट्रोल्स बहुत अमेजिंग है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। इसके ऊपर सारे कंट्रोल्स हैं, वॉइस नेविगेशन सिस्टम है, साथ में जो आपका मीटर दिया हुआ है, ये देखिए रेसिंग स्पोर्ट्स मीटर है बिल्कुल ही। बहुत ही अमेजिंग गाड़ी डिज़ाइन है। तो दोस्तों ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।